डॉक्टर बिनमर स्वाबे इंडिया प्राइवेट लिमिटेड करके कंपनी इंडिया में स्थापित हुई। उसने भी कई डाइल्यूशन वही अपनी पहचान लाई और डाइल्यूशन दिए, मदर नेचर दिए, बायोकेमिक दी, सामने टाइट्रेशन दिया। इसके साथ साथ में कई ढेर सारे उनने पेटेंट आइटम दिए जिनसे होम्योपैथिक में को आगे बढ़ने में बहुत सा योगदान मिला। उसी के बारे में आज बात करने जा रहे हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर एनसी पांडे, नवीनचंद्र पांडे, होम्योपैथिक पद्धति से, होम्योपैथिक विधि से समस्या का समाधान बताने के लिए डेली प्रस्तुत होता हूँ। जो आज मैं प्रस्तुत हो रहा हूँ आप लोगों के सामने पर WS और WSI कंपनी की पेटेंट आइटम के बारे में बताने के लिए एक एक करके सारे पेटेंट आइटम के बारे में बताऊँगा आप लोगों को कि कौन कैसा है, कौन किस तरह का है, इसको कैसे यूज़ करना चाहिए, कैसे खाना चाहिए, और साथ में मेरे क्या ओपिनियन है WSI और WS कंपनी के पेटेंट के बारे में। जो हमारे चैनल में आज पहली बार आ रहे हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर करें और साथ में बेल आइकन को दबाना ना भूलें। और साथ में जो पुराने हमारे लोग हैं या अन्य लोग जो भी आ रहे हैं प्लीज़ लाइक का बटन जरूर दबाएं, क्योंकि जो भी आदमी मेहनत करता है यूट्यूब में चैनल बनाता है उसको लाइक करना बहुत प्यारा लगता है, बहुत लगता है। और साथ में अपने दोस्तों को व्हाट्सएप में, फेसबुक में, इंस्टाग्राम में, ट्विटर में शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। किसी भी चीज़ का आपका वीडियो चाहिए तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट करना बिल्कुल ना भूलें, आपका कमेंट का इंतजार रहेगा। चलिए जानते हैं कि इन पेटेंट के बारे में जानते हैं कि किस किस तरह से इसको यूज़ करें, कैसे कैसे लें। टॉक्सिन को निकालने में फेफड़े हमारे बहुत बड़ा अच्छा योगदान करते हैं। लगातार टॉक्सिन्स फेफड़े के द्वारा, बलगम के द्वारा लगातार निकलते रहता है। अगर क्रॉनिक कफ हो रहा है, क्रॉनिक का मतलब कि लगातार अगर कफ हो रहा है, क्रॉनिक कफ हो रहा है, तो उसमें आपको क्रॉनिक कफ के लिए WSI की अल्फा CC करके मेडिसिन आती है, वो बताने जा रहा हूँ। ये मैंने देखा हुआ है कि जो लोग तंबाकू ज़्यादा खाते हैं या फिर बीड़ी सिगरेट ज़्यादा पीते हैं तो उन लोगों पे लगातार कफ बंद रहता है, उसमें अल्फा CC के बहुत बेहतरीन रिजल्ट है। ऐसी कोई मेडिसिन नहीं आई है होम्योपैथिक में जो बीड़ी सिगरेट पीने वालों को, जो टैबलेट को खाने वालों को, उसके लिए कफ को पूर्ण रूप से ख़त्म करे। अल्फा CC बहुत बेहतरीन मेडिसिन है जो हर प्रकार के कफ को ख़त्म करती है। विशेषतर तो धूम्रपान करने वाले हैं उनके कफ को पूर्ण रूप से खत्म करते हैं। जानते हैं इसमें कौन कौन सी मेडिसिन मिक्स है वो जानते हैं, और जानते हैं कितने पे MRP का है और कितने पैकिंग में है और कौन कौन सी और इसको किस तरह से लेना चाहिए उसके बारे में बात करते हैं। ये 100 रुपये MRP का है मेरे पास में, नए रेट आगे पीछे हो जाते हैं। और साथ में 4 स्टिप हैं इसमें, इस तरह से 4 स्टिप है, 4 स्टिप हैं जैसे एलोपैथी की मेडिसिन होती है सेम इस तरह से है। में 4 स्टिप हैं और एक स्टिप की कॉस्ट जो है 25 रुपया है। और जो नए आ रहे हैं उसमें जैसा 127 साढ़े 27 रुपये है, किसी में कुछ है। और साथ में इसकी जो डोज है, 1 गोली सवेरे, 1 गोली दिन में, 1 गोली शाम को लेनी है। चूसेबल है तो चूस के लेनी है। आप एलोपैथी ले रहे हैं, होम्योपैथी ले रहे हैं, आयुर्वेद ले रहे हैं, कुछ भी मेडिसिन ले रहे हैं तो साथ में अगर कफ क्रॉनिक कफ आपको हो रहा है, लगातार कफ आपको हो रहा है तो साथ में इसको भी लेके देखिए। जानते हैं इसमें कौन कौन से मेडिसिन मिक्स है। इसमें ब्राइनिया मिक्स है, ड्रोस्टा इसमें मिक्स है, एंटीमटाज, अमोनियम सल्फ इसमें मिक्स है, इपिकाक इसमें मिक्स है, और भी साथ में यूकेलिप्टस इसमें मिक्स है। बढ़िया बढ़िया होम्योपैथिक की मेडिसिन मिक्स हैं जो हर प्रकार की कफ को, हर प्रकार के क्रॉनिक कफ को पूर्ण रूप से खत्म करती है। नई वीडियो के साथ में कल फिर मिलता हूँ। धन्यवाद, नमस्कार। Please send